अस्सलाम वालेकुम। हम अभी बना रहे हैं चॉकलेट कुकीज। हमारे पास क्या क्या है? हमारे पास है चॉकलेट कुकीज, बटर, बेकिंग पाउडर, चीनी एंड ये क्या होता है? फ्लावर, चॉकलेट चिप्स, तो ये छोटे छोटे हैं। और ये होता है क्रीम। ये क्रीम नहीं है, दिस इज ब्राउन शुगर। Yes, and this Salt. and this This is baking powder. baking powder. And what is this? This the Butter. butter made. कुछ मिक्स करेंगे। आप देखना हमें हम कैसे बनाएंगे। आप खा के देखना सब लोगों है ना। क्योंकि ये नैनू किचन है, इसलिए मैं सब लोगों के लिए मैं बनाती हूँ कुकीज चॉकलेट। से पहले डालेंगे फ्लावर और ये क्या होता है? ये बेकिंग पाउडर एंड बेकिंग सोडा। ये होती है सॉल्ट। सॉल्ट ये क्या होता है? थोड़ा सा कॉर्नस्टार्च। या अब ये है चीनी। And this the ब्राउन शुगर। brown sugar. Yeah. Now mix it. Set. वनीला एसेंस ये देखें, इसको इसमें डालेंगे। डाल दिया हमने और ये है अंडा। और हमने डालना है बटर। हो गया। अब हम मिक्स कर ले। हमने सब चीजें मिला दी। अब हम इसे मिक्स कर ले। मिक्स मिक्स चिप्स। Wow, it's ट्राई कर सकते हैं। ये ले खा के देखिए। टेस्टी एंड Yes. टेस्टी। ओके, कुछ भर दिया गाइस। अब मैं इसे अच्छे तरीके से उसे ऐसे करूँगी और ये ओवन में जाएगा, तैयार होएगा। डाल दिया इसमें और मैं इसमें चॉकलेट कुकीज ऐसे स्पून की तरह डालूंगी, तो फिर माइक्रोवेव में जाएगा, ये रेडी होगा, फिर हम खा के देखेंगे, फिर अच्छा लगेगा। एक्चुअली हमारा जो स्कूप था वो बहुत बड़ा था और हमें छोटे कुकीज़ बनाने थे, तो हमने हाथ से रोल करके ये बेकिंग ट्रे में लगा दिए हैं। और अभी हम इसके ऊपर डेकोरेशन के लिए थोड़े से और चॉकलेट चिप डालेंगे। यू वांट टू पुट मोर चॉकलेट चिप? यस। डालें। हम इसे ओवन में रखने जा रहे हैं। Look this. I make so hard.
ये कुकीज़ बेक हो गए हैं और नैनू ने ये बहुत करीब करीब डाल दिए थे, तो इसलिए थोड़े से साथ चिपक गए हैं। कुकीज़ बने, ये बहुत अच्छे थे, मैं खा के देखे, मैं बहुत अच्छे गुड है।